दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप बढ़िया होंगे। तो दोस्तों हमारी वीडियो नहीं आ पा रही है, शॉर्ट वीडियो बदमाशी जो हम वीडियो बना रहे हैं। और कुछ दोस्त हमारे कहीं गए हुए हैं और 3 दिन हो गए मेरे को खांसी जुखाम और बुखार बहुत तगड़ा आ रहा है। और अभी भी मैं बुखार में ही हूँ और आपके सामने आ रखा हूँ, क्योंकि भाइयों चैनल पे वीडियो छोड़ना भी ज़रूरी है। अगर मैं छोड़ूंगा नहीं तो व्यूज़ कम आएंगे, घट जाएंगे। एक तो पहले से ही बहुत कम आते हैं हमारे में व्यूज़, और फिर बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो चैनल पे वीडियो भी छोड़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं आज हमको 3 दिन हो गया मेरे को इस पे लेटे लेटे, कहीं जाने का मन नहीं कर रहा है मेरे को। कई यार दोस्त मेरे को पूछने के लिए आए थे मेरे से कि भाई वीडियो नहीं बनाएगा क्या। मैंने उनको बोल दिया भाई मेरे को बुखार और जुखाम खांसी तीनों चीज़ें एक साथ आई हुई है, तो मेरा बस की नहीं है वीडियो बनाना। तो दोस्तों तो ये हालत हमारी हो रही है। अब पता नहीं कब तक ठीक हो पाऊँगा, कब तक नहीं हो पाऊँगा। अभी मैंने गोली खा के नहीं थोड़ा नॉर्मल हो गया। आपको मेरी आवाज़ से भी पता लग रहा होगा और मेरे चेहरे का वो भी दिख रहा होगा आप लोगों को। तो दोस्तों चलो ठीक है, मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए वीडियो में। और जितना शॉर्ट वीडियो पे आप लोगों ने प्यार दिया है ना, उसके लिए दिल से शुक्रिया दोस्तों, दिल से धन्यवाद आप लोगों का। ऐसे लॉन्ग वीडियो पे भी दिया करो प्लीज़ दोस्तों। चलो मिलते हैं।